Hello guys, welcome back to my channel Healthy Life. If you like my videos, like, share and subscribe. For more video updates, press the bell icon. अगर आप भी हैं परेशान ड्राई कफ से यानी कि सूखी खांसी से तो हो सकता है ये वीडियो आपके लिए हो। ड्राई कफ की रेमेडी के लिए हमें गुड़, अदरक और काली मिर्च की ज़रूरत पड़ती है। कद्दूकस किए हुए अदरक को हमें एक कढ़ाई में देसी घी डालकर हल्के धीमे आंच पर हल्के से पकाना है। साथ में गुड़ डालना है और हल्की सी काली मिर्च डालनी है। काली मिर्च डालने के बाद उसे हल्के से हिलाना है। धीमी आंच पे हिलाना है ताकि अदरक जल ना जाए। जब घी बाहर निकलना शुरू हो जाए, मिक्सचर से घी अलग होना शुरू हो जाए तो समझ लें आपकी रेमेडी तैयार हो गई है। इसे ठंडा होने का इंतज़ार नहीं करना है, इसे हल्का गुनगुना होते ही इसे छोटी-छोटी गोलियाँ बना लेनी हैं। इन छोटी-छोटी गोलियों को आप टॉफ़ी की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे भी इसे बड़े शौक से खाते हैं और बुज़ुर्गों को भी हम इन्हें दे सकते हैं। डायबिटिक पेशेंट को भी हम दे सकते हैं क्योंकि गुड़ उनके लिए भी अच्छा है। ड्राई कफ़ होने पे हमें गुनगुना पानी ही पीना चाहिए और पानी में हल्दी डालकर उसके गरारे करने चाहिए। पुरानी से पुरानी खांसी इस रेमेडी से बिल्कुल ठीक हो जाएगी। स्टे सेफ, स्टे हेल्दी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।